आज मैं आपको बताऊंगा ऐसी 8 लग्जरी स्पोर्ट्स कार के बारे में जो कि आप इंडिया में खरीद सकते हो अभी। एंड बस इसका प्राइस मत देखना, इनकी स्पेसिफिकेशंस भी चेकआउट करना। Porsche 911 इट इज द आइकॉनिक स्पोर्ट्स कार। किसी के भी माइंड में यही गाड़ी आती है स्पोर्ट्स कार के बारे में सोचते ही। इट इज स्लीक, इट इज पावरफुल और फिर भी गाड़ी बहुत कंफर्टेबल है। गाड़ी की स्पेसिफिकेशन स्क्रीन पे है, प्लीज हैव अ लुक। सेकंड नंबर पे आती है BMW M8। ये गाड़ी एक 5 स्टार होटल की तरह है ऑन द व्हील एंड एट द हार्ट इसके पास एक 4.4 लीटर का ट्विन टर्बो V8 इंजन भी आता है। फॉर पीपल हु लाइक लग्जरी एंड स्पीड, द स्पेक्स ऑफ द कार आर ऑन द स्क्रीन। The third car on the list is Maserati Gran Turismo. This is an Italian beauty with sculpted curves and has modern tech. ये गाड़ी हेड टर्नर है, लोग पलट पलट के देखेंगे। The specifications of this car is on the screen. The fourth car on the list is the Mercedes AMG GT. It is fast as hell and इसके अंदर बहुत luxurious interiors मिलते हैं। इंजन भी 4.4 लीटर का twin turbo V8 इंजन है। Check out the specs on the screen.